वेलकम टू हेलो पीजे गाइस। ये है सैमसंग टैब T525। इसका बैटरी रिप्लेसमेंट कैसा करते हैं दिखाएगा आज। इसको कैसे ओपन करने का है। हेलो देखिए भाईजान, कितना बिजी हो गया तुम लोग। वो मैसेज पढ़ के जवाब नहीं इसे देता। प्रेस पीछे से दबाना है और इसे कितने जस्ट तक आएगा ऐसा वो? करना है गाइस। डिस्प्ले फोड़ने का ज़रूरी नहीं है, जस्ट ऐसा करके निकालना है। वो जैसा ये 720 पूरा 4 साइड्स। नाखून नहीं है तो आप लोग वो जो रिमूवर्स रहते हैं ना, लाइक ऐसा टाइप के इसको भी कर सकते हैं, लेकिन मैं नाखून से ही निकालता हूँ। ये नाखून से निकालने से अच्छा थोड़ा मुझे कंफर्टली फील होता है। ये देखिएगा ऐसा। जैसे ऐसे खोल लेना है इसे। और ये जो इसकी बैटरी है, चलिए इसकी बैटरी रिमूव करते हैं। फर्स्ट हमको ये स्टिकर निकालना है। हाँ, बैटरी केबल डिस्कनेक्ट करना है। और इसे निकाल लेना है केबल्स को। इसके ये स्क्रूस निकाल लेना है। 6 स्क्रूस आएगा इसे। कैसे बड़ा बैटरी होता है ना। मैं बोला ये ऐसा नहीं किया था, ऐसा नहीं कर, ऐसा नहीं कर, कसम से ऐसा नहीं कर। हम थप्पड़ मारेगा कि तुम्हारे नाक से पानी आएगा। ऑलरेडी सर्दी हो गई अभी। मुझे खुद सर्दी है। तुम्हारी लग गई शायद। तुम्हारी सर्दी लगा दी है मेरे। मेरी सर्दी लगी ना। देखिए क्या करते हैं, बैटरी है। नहीं लगाया। चलिए गाइस, नया बैटरी डालते ये हैं। कैमरे वाला अभी है वो क्या बोलता है? करो बोलता है 250। चलिए ऐसे इसके ऊपर ऐसा इसे पहले अच्छे से सेट कर लेना है। 4 साइड्स। वेरी इजी है ये बैटरी डालने का। ऐसा डालने का, पहले ये केबल डालने के बाद डालता हूँ। मेरा मक्का है रहा चार्जर आईफोन ये लड़की का 8+ क्या हुआ है ना? ये मुझे लड़के का वो उधर ही रुक रहा, उसको पूरा डाटा रुक चाहिए। रहा है ना सर, सामने कार खत्म कर जो है ना मक्का। ये खुद बंद किए है 50।
शायद किया होगा, ऑन करके देखो। चलिए गाइस, ये ऑन ऑफ बटन है, ऑन करके देखते हैं। ये देखिए गाइस, सैमसंग टैब प्रो है, ये SMT525 है। ओके, साउंड काफ़ी अच्छा है दोस्तों। पूरा इसे पूरा इस करके डालना है। कंप्लीट नहीं हो गया। वालेकुम सलाम, खैर शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। बोलते थे इस्लाम ये इसे पीछे से प्रेस करना है दोस्तों। डिस्प्ले थोड़ा देख के कम का तो जनाब नहीं है ऐसे। finish guys.